दोस्तों एक बड़ी प्यारी सी बात बोली जाती है कि अगर जो आप बुरे हो, आपका विचार बुरा है, आप अच्छे लोगों की संगति में अगर जो आ गए, अच्छे एसोसिएशन के साथ में आ गए, तो आपकी जिंदगी बहुत बेहतर हो सकती है, वो चीजें सही हो सकती हैं। लेकिन एक बात और बोली जाती है दोस्तों उसके साथ में, अगर जो आप बेहतर हैं, आप अच्छे हैं, आप बहुत बढ़िया इंसान हैं, अगर जो आपने बुरे लोगों की संगति पकड़ लिया तो कहीं ना कहीं इसका बहुत बड़ा प्रभाव, जैसे अभी पिछला पड़ रहा था बुरे थे तो अच्छे का, वैसे ही अच्छे हो तो बुरे का भी ये इम्पैक्ट हमारे ऊपर पड़ता है। एसोसिएशन बहुत मैटर करता है दोस्तों, आपके जिंदगी में आगे बढ़ने का एक बहुत बड़ा हिस्सा होता है एसोसिएशन। आप किन लोगों के साथ में उठते हैं, किन लोगों के साथ में बैठते हैं, आपकी दिनचर्या क्या होती है, आपके साथ के लोग क्या हैं, क्या कैसे हैं, किस तरीके से रहते हैं, ये बहुत बड़ा हमारे जिंदगी के अंदर एक रोल प्ले करता है। समझाता हूं आपको। एक बार क्या हुआ, एक शिकारी था जो जंगल के अंदर जाता था और चिड़िया को पकड़ता था, और चिड़िया पकड़ने के बाद में वो उस चिड़ियों को, उस बर्ड्स को ले जा करके मार्केट के अंदर बेचता था, और बेचने के बाद उससे कुछ पैसे इकट्ठा करके अपना गुजारा कर रहा करता था। हुआ क्या, एक बार उसको लगा कि यार अभी तक तो मैं चिड़िया पकड़ रहा हूँ, एक काम करता हूँ, चिड़ियों की कीमत थोड़ी सी कम है, मैं जंगल के अंदर जाता हूँ और जंगल में जाकर के मैं एक काम करूंगा, अब मैं तोतों को पकड़ूंगा, पैरेट्स को पकड़ूंगा, क्योंकि एक बात तो सबको पता है, तोते बोलते हैं, पैरेट्स बोलता है। उसने सोचा कि मैं उन पैरेट्स को ले आऊंगा और ले आने के बाद में मैं उसको सिखाऊंगा बोलना कि बोला कैसे जाता है, और जब वो बोलना सीख जाएगा तो मैं इसको मार्केट में ज्यादा दाम में बेचूंगा। कई दिन वो गया जंगल के अंदर, लेकिन उसको तोते नहीं मिले। एक बार वो शिकारी वापस से एक दिन जंगल में फिर से गया, और जब फिर से गया तो उसने देखा कि दो तोते एक डाल पर बैठे हुए थे। अब उसको लगा यार ये दो तोतों को पकड़ना बहुत ज्यादा जरूरी, मैं बड़े दिन से वेट कर रहा था कि मेरे को तोते मिल जाए, और आज मेरे पास में अपॉर्चुनिटी है इन तोतों को पकड़ने की, और इनको मैं पकड़ करके ले करके जा करके सारा कुछ सिखा करके मार्केट में ज्यादा रेट में बेचूंगा। हुआ क्या, उसने जाल वहां पर लगाया, और लगाने के बाद अनफॉर्चुनेट वहां पर तोते फंस भी गए। वहां पर तोते जब फंस गए तो शिकारी बड़ा खुश हुआ, बड़ा प्रसन्न हुआ, बड़ा एक्टिव हो गया। वाह क्या बात है, मेरी मेहनत सफल हो गई है। उसको बड़ा मजा आया। उसने एक काम किया, बड़े दिन के बाद तोते को पकड़ा था, तो उसको लगा यार कि तोते को निकालते हैं, और निकाल करके थोड़ा सा उसको प्यार करते, उसको सहलाते हैं, और क्योंकि बड़े दिनों के बाद उसका वक्त आया था तोतों के साथ में, उसने जैसे एक तोते को उस जाल से बाहर निकाला, और जब तोते को बाहर निकाला तो हुआ क्या, उस तोते ने उसके हाथ पर काटा, और जैसे उसके हाथ पर काटा उसको बड़ा दर्द हुआ, और उसने तुरंत उस तोते को छोड़ दिया। और जैसे उस तोते को छोड़ा, वो तोता उड़ करके चला गया एक साधु के कुटिया में। वहां पर एक पेड़ था, उसी पेड़ पर बैठ गया और वहीं पर रहने लगा, और दूसरा जो तोता था उसको शिकारी पकड़ करके ले करके अपने घर गया। और जब लेकर के घर गया, क्योंकि वो शिकारी था और वो शिकार, उसके आसपास के लोग शिकारी थे, उसको वही शिकारी भाषा का प्रयोग करते थे, लूटने का प्रयोग करते थे, मारने का प्रयोग करते थे। हुआ क्या, जब वो अपने घर लेकर के गया, कुछ टाइम के बाद में उस तोते को उसने बोलना सिखा दिया, और एक बार वो अपने घर के अंदर उस तोते को टांग करके बाहर गया, मार्केट की तरफ निकला। हुआ क्या, जो पास का राजा था, वो राजा उस जंगल में अकेले सैर करने जा रहा था, घूमने जा रहा था। अब जैसे वो जंगल के अंदर गया, थोड़ा सा उस शिकारी के कुटिया के आसपास में गया, उस घर के पास में गया, वहां से एक आवाज आई कि पकड़ो राजा को, मारो, राजा के गहने छीन लो, इसको खत्म कर दो, इसको मार दो। अब जैसे राजा ने इस बात को सुना, राजा बिल्कुल डर गया, अरे ये आवाज कहां से आ रही है, ये कौन है। लेकिन उसको एक बात समझ में आ गई थी कि भागना यहां से ज्यादा भलाई है, मैं अकेले हूं, अभी कुछ भी हो सकता है। वो राजा किसी तरीके से वहां से भाग करके गया, और जैसे ही भाग करके आगे गया, हुआ क्या, उसको वापस से एक साधु का वहां पर कुटिया दिखाई दिया, और वहां पर भी उसको एक बड़ी ही प्यारी आवाज सुनाई दी, राजा साहब, मुझे लग रहा कि आप बड़े थके हुए हैं, आप अंदर आ जाइए, हमारे आश्रम के अंदर आ जाइए, हमारे कुटिया में आ जाइए, आइए बैठिए, पानी पीजिए, आराम करिए,
फल खाइए। अब जैसे ही राजा ने देखा कि ये कौन बोल रहा, उसने देखा बिल्कुल वैसे ही तोता, सेम एज इट इज वही तोता था, वैसे ही तोता था। राजा ने बोला कि भाई अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक तोते को देखा, वो बिल्कुल मेरे को मारने की बात कर रहा था, राजा को मार डालो, राजा को काट डालो, राजा को खत्म कर दो। और एक तू है, इतना प्यारे भाषा बोल रहा, तू ही है या फिर वो है? उसने बोला राजा साहब मैं बताता हूं आपको, हम दोनों साथ में थे और एक शिकारी पकड़ करके हम दोनों को लेकर के गया, लेकिन जैसे उसने मुझे को बाहर निकाला, मैं काट करके चला आया और मैं आकर के इस पेड़ पर बैठ गया। और जब मैं इस पेड़ पर बैठा था तो वहां पर साधु जी बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते थे, वो बोलते थे, लोगों को अच्छे अच्छे प्रवचन देते थे, लोगों को सही सलाह देते थे, लोगों के साथ में बड़े शालीनता से रहते थे। मैंने भी वहां पर उनकी भाषा सीखा। और वो जो मेरा दूसरा वाला साथी तोता था, वो एक शिकारियों के साथ में रहता था और इसी की वजह से उसने ये भाषा सीखा और मैंने इस भाषा को सीखा। दोस्तों, एक जानवर होकर के, एक पक्षी होकर के जब भाषा से, संगति से इतना बड़ा इंपैक्ट अपने ऊपर डाल सकता है, तो सोचिए जरा, हम इंसान हैं, हम जिन संगति के साथ में रहते हैं, जिन लोगों के साथ में रहते हैं, क्या उनका इंपैक्ट नहीं पड़ता है? बिल्कुल हमारे ऊपर पड़ता है। सावधान हो जाइए ऐसे लोगों से जो आपके जिंदगी में कोई वैल्यू ऐड नहीं करते हैं। सावधान हो जाइए ऐसे लोगों से जो आपके किसी काम के नहीं है। सावधान हो जाइए ऐसे लोगों को जो आपका समय बर्बाद करते हैं, क्योंकि आपकी संगति, आपका एसोसिएशन आपको जिंदगी में कामयाब करता है। अगर जो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक थैंक यू सो मच।